إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال عز وجل في موضع آخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا مسدد على حدثنا يحيى عن عبيد الله على حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عدل وشعب نشا في عبادة الله ورجل قلبه مؤلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه رواه البخاري في كتاب الزكاة. محترم حضرات, میں ثناء اللہ سلفی خادم جامعہ سراج العلوم اڈوب اوڑیار ضلع بلرام پور یو پی, آج جمعہ کا دن ہے اور اس مناسبت سے میں نے صحیح بخاری کی کتاب الزکات کی ایک روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے پیش کر دی ہے. اسی حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. در حقیقت یہ جو دنیا ہے یہ وقتی ہے, یہ سب کو پتا ہے کہ کچھ ٹائم ہم گزار کر کے یہاں سے ہم کو جانا ہی ہوگا, یہاں سے ہم کو لازمی طور پر جانا ہی ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ میری مرضی ہے کہ میں ابھی رہوں تو میں رہ لوں گا. اس کا جب ٹائم آئے گا تو اس میں کسی کی مرضی نہیں چلتی. اللہ عز و جل نے اس لیے اس کا ذکر کرتے ہوئے کہا اذا جاء اجلھا لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون, جب ٹائم آ جاتا ہے نا تو اس میں ذرہ برابر کمی بیشی نہیں ہوتی. جس کے جانے کا ٹائم جو متعین ہے وہ اس کو جانا ہے. میرا ٹائم آ گیا تو میں بھی جاؤں گا. آپ لوگ میری بات سن رہے ہیں, آپ میں سے کسی کا ٹائم آ گیا تو آپ بھی جائیں گے. اور لاکھ کوشش انسان کی, ہر طرح کی کوشش, جدید ٹیکنالوجی کے حوالے سے جو کوشش ہے نا وہ کوشش بھی کچھ کام نہیں دے سکتی. یہ سیمسنگ کا جو موبائل ہم لوگ استعمال کرتے ہیں نا, اس کا جو مالک تھا جب وہ مرا نا تو اس کے بیٹوں نے یہی کہا کہ اگر ہمارے بس میں ہوتا تو اپنے باپ کی زندگی ہم بچا لیتے. لاش انہوں نے کہا. اتنی بڑی کمپنی ہے کورین کمپنی. بہرحال یہ موسم آپ دیکھ رہے ہیں, گرمی اور برسات دونوں ایک ساتھ ہے.
इंसान को गर्मी की शिद्दत में साये की जरूरत होती है। जिनको अल्लाह ने नवाजा है वो एयर कंडीशन गाड़ियों में चलते हैं, पैदल चलने वाले भी मौजूद हैं, और गांव और देहात में जो लोग सड़कों से गुजरते हैं, पैदल गुजरते हैं, तो सोचते हैं कि थोड़ा इस दरख्त के नीचे साया है और आराम कर लें। और दर हकीकत यही इंसान की जिंदगी भी है, इसी सायेदार दरख्त की तरह। ये साया इधर है कभी इधर हो जाता है, कभी दाएं है कभी बाएं। आप आज हैं कल नहीं होंगे, आज आपकी असरो आपका असरो रसूख है, आज आपकी हैसियत है कल नहीं होगी। वो तिलकल अय्यामुन उदाविल हुआ बैनन नास, यही अल्लाह फरमाते के जमाने और अय्याम तो हम लोगों में घुमाते रहते। कितने लोग गुजरे, कहा जाता है कि अब्बासी बादशाह अपने महल में बैठ करके बदली को खिताब करते हुए कहता था, अमतरी हैसो शेते पैना खराज के सयातीनी, ए बदली तू चाहे जहां बरस तेरा टैक्स मेरे पास आएगा। तो टाइम भी खत्म हो गया ना, इसलिए दुनिया की जिंदगी जो है चाहे जिस तरह मुसीबत परेशानी में गुजरे, इंसान को सब्र का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए। और एक जुमला कह करके मैं हदीस की जो है शरह की तरफ जाऊंगा, वो ये है कि इंसान को जब अल्लाह नवाजता है ना, माल देता है, इल्म देता है, असर रसूख देता है, तो वो ये नहीं कहता कि अल्लाह मेरे अंदर क्या खूबी थी कि आपने हमको दे दिया। लेकिन जब उसको अल्लाह आजमाता है ना, परेशानी से दो चार करता है, तो कहता है अल्लाह इतने सारे लोगों में आजमाइश के लिए मैं भी मिला था, इतने सारे लोग थे दुनिया के अंदर, अल्लाह आजमाइश के लिए बीमारी के लिए परेशानी से दो चार होने के लिए रब्बा मैं ही मिला था, मेरे अलावा कोई नहीं था। आपको रब की जो कारगुजारी है, रब्बुल आलमीन ने जो फैसला किया है उसको हर सूरत में आपको फॉलो करना चाहिए और उससे राजी बर रजा होना चाहिए। यही तो मुसलमान की शान है। नबी करीम अलैहिस्सलाम के हवाले से जो रिवायत मैंने पेश की, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस बयान फरमाते हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम से आपने फरमाया, सात लोग हैं जिन्हें अल्लाह कयामत के दिन अपने अर्श के साए तले जगह देगा। इसमें इस रिवायत में अर्श का जिक्र नहीं है, लेकिन दूसरी जो रिवायतें हैं उनके मजमुए से लगता है कि हाँ अर्श मौजूद है और उसका साया होगा, इंसान रहेगा उस साए के तले। सात लोग हैं जिनका जिक्र किया। पहली जो बात नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान की, सात लोगों में से पहला जो शख्स होगा इमामुन अदलुन, बुखारी के अल्फाज हैं, इंसाफ करने वाला इमाम। ये जो समाजी इंसाफ है ना, ये सिर्फ हुकूमत से ताल्लुक इसका नहीं है कि बादशाह वक्त हो वही सिर्फ होगा। आप घर में रहते हैं तो वहां भी आपको बच्चों के दरमियान इंसाफ करना, बेटों और बेटियों पर खर्च में आपको इंसाफ करना, माँ बाप की जो दौलत है प्रॉपर्टी बाप छोड़ के गया है उसमें भी आपको इंसाफ करना है। आप जो कमा रहे हैं, ज्वाइंट फैमिली चल रही है, आपका एक भाई घर पे है, आप बंबई में रह करके काम कर रहे हैं या सऊदीया जाके काम कर रहे हैं, जब तक एक हैं तो सारे लोगों की प्रॉपर्टी एक आदमी के मिल्कियत के बराबर मानी जाएगी, इसको याद रखिए। लोग कहते हैं वो तो घर रहते हैं, उन्होंने तो कमाया नहीं, लेकिन जब तक एक में है ना वो सब उसमें शामिल हैं। ये समाजी इंसाफ है। इस समाजी इंसाफ को जब आप बरतेंगे ऊपर से नीचे, नीचे से लेकर के ऊपर तक, छोटे से लेकर के बड़ों तक, तब उसका जो असर होगा तब अल्लाह की रहमत आएगी। परेशानी की शिकायत बहुत से लोगों को है, लेकिन नाप तौल में सामान के ओरिजिनल और डुप्लीकेट में, अच्छे और बुरे सामान में, बात करने में, सही और गलत कहने में, ये है कि नहीं है? अगर नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर है तो ये सोचे कि आप यहीं से जो समाजी नाइंसाफी है उसको आप उसको बढ़ावा दे रहे हैं। अगर बढ़ावा नहीं दे रहे तो उसमें आप शरीक हैं, आप हिस्सेदार हैं। का इमाम अदल, इंसाफ परवर इमाम, सात लोग जिन्हें रब्बुल आलमीन अपने साए तले जगह देंगे, उनमें से पहला शख्स होगा इंसाफ परवर इमाम। आइए देखते हैं जनाबे रिसालते माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के बाद सबसे मुकद्दस हैं। ऐसी मुकद्दस जात दुनिया में न कभी आई और न कभी आ सकती है।
ना कभी आई और ना कभी आ सकती है। ये अकीदा हर एक मुसलमान का है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से अफजल और मुकद्दस ना कोई था और आपके बाद ना कोई होगा। ये तो क्लियर है, उसमें कोई शक शुबे की बात नहीं। खुद आपका मामला क्या था, ये सही बुखारी की रिवायत है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हदसना कुतैबा बिन सईद काला हदसना लैस अन इब्न शिहाब अन उरवता अन आयशा अन कुरैशन अहमहुम शानुल मरातिल मखजूमियत लती सरफत वकालू व मन युकल्लमु फी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकालू मन यश्तरी अलैहि वसामत बिन जैद हिब्बु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकल्लमहु वसामा वकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतशफु फी हद मिन हुदूदिल्लाह ثم قام فاختطب ثم قال انما اهلك الذين قبلكم انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوه واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد وايم الله لو ان فاطمه محمد سرقت لقطعت يدها। आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि कुरैश के लोगों को उस मखजूमी औरत के चोरी के मामले ने गम में डाल रखा था। बड़े खानदान की है ना, अदालत और इंसाफ। देखिए जुल्म जो है ना, मैदाने जंग के बाद जराइम की सबसे ज्यादा शरह उन्हीं अदालत के ऐवानों में होती है। सबसे ज्यादा, सबसे बड़े बड़े जराइम वहीं हल होते हैं मैदाने जंग के बाद। कहते कुरैश के लोगों को उस मखजूमी औरत के मामले ने परेशान कर रखा था। बड़े खानदान की औरत है, चोरी की है ना, तो हाथ काटा जाएगा। लेकिन हम लोग कहते रहे ये काम हो गया तो मेरी नाक कट जाएगी, नाक कट जाएगी, यानी हमारी इज्जत का सवाल है। इतने बड़े खानदान की औरत, उसने चोरी की है, उसका हाथ कटेगा। ये मामला जनाबे रिसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में, शरई अदालत में। पूछ रहे हैं लोग आपस में, कह रहे हैं कौन है इस बारे में अल्लाह के नबी से गुफ्तगू करने वाला, कौन है, किसकी हिम्मत है, किसकी जुरात है ये काम करे। वो समा बिन जैद के अलावा कोई नहीं कह सकता है। अल्लाह के नबी से बात करने की हिम्मत किसी में नहीं है, सिर्फ उसामा इब्ने जैद ये कह सकते। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो जाब्ता पेश किया था वो ये था कि सबके साथ हो। उसामा ने आपसे गुफ्तगू की, फकल्लमो उसामा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से उसामा ने गुफ्तगू की। अल्लाह के नबी गोया कहना चाह रहे थे बड़े खानदान की औरत है, अल्लाह के नबी इज्जत का सवाल है, नाक के कटने का सवाल है। जब उन्होंने बात की तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने कहा अतशफु फी हद मिन हुदूदिल्लाह, अल्लाह ने जो हुदूद नाजिल किए हैं उन हदूद में से हद के बारे में तुम गुफ्तगू करते हो, तुम गुफ्तगू कर रहे हो। बुखारी की दूसरी रिवायतों में है, आप नाराज हो गए। वो सामान्य कहा अल्लाह के रसूल मेरे लिए अल्लाह से मगफरत की दुआ कीजिए, और आपने खुतबा दिया और फरमाया आपसे पहले लोग इसीलिए हलाक हो गए कि जब उनमें असर रसूख करने असर रसूख रखने वाला चोरी करता उसको छोड़ देते, जब कमजोर चोरी करता अकाम अलैल हद उस पर हद का निफाज कर, का कसम उस जात की, कसम है अल्लाह अगर मेरी बेटी फातिमा चोरी करती लकता तो यदहा तो इसका हाथ मैं काटता। फातिमा बिनते मोहम्मद भी अगर चोरी करे, अदल का दस्तूर है कि हाथ काटा जाएगा। ये निजाम है शरीयत का, इसमें अपना गहरा नहीं चलता, इसमें छोटा बड़ा नहीं चलता, इसमें बादशाह और गैर बादशाह नहीं चलता, इसमें आलिम और जाहिल नहीं चलता। इसमें तो एक निजाम दे दिया रब ने। आप मुसद अहमद की रवायत है, इमाम अहमद बिन हंबल ने रवायत नकल, कहते हैं हदसना मोहम्मद बिन साबित अला हदस ने इब्राहिम तहमान अनबी जुबैर जाबिर जाबिर बिन अब्दुल्लाह। ये रवायत लंबी सी है, मुख्तसर करके बात पेश करता हूं। कहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब खैबर की जमीन मुसलमानों के हवाले की तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने खैबर के यहूदियों को वहां रहने दिया, इसलिए कि मुसलमान उस वक्त खेती बाड़ी करना ज्यादा नहीं जानते थे। अंसारी सहाबा तजारत पेशा थे, वो खेती बाड़ी से वाबस्ता नहीं थे। नबी करीम अलैहिस्सलाम
फसल के मौका पर, फसल की कटाई के मौका पर अब्दुल्ला बिन रवाहा को भेजते। अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह अन्हु गए, पैदावारी जितनी हुई थी उसका अंदाजा किया और कहा, यहूदियों अल्लाह की कसम तुम मेरे नजदीक बहुत नापसंदीदा, लेकिन मेरा तुम्हें नापसंद करना तुम्हारे साथ ना इंसाफी करने पर उभार नहीं सकता। मैं नापसंद करता हूं, तुमने फला फला काम किया है, अल्लाह पर बहुतान तराशी की है, लेकिन मैं इस नापसंदीदगी की वजह से तुम्हारे साथ जुल्म नहीं कर सकता। उन लोगों ने क्या कहा था, बेहदा कामत समावात वल अर्ज, इसी अदल और इंसाफ के जाब्ते पर आसमानों जमीन कायम। इसलिए हम समाज में रहते हुए, अपने घर में रहते हुए इस अदल के निजाम को नाफिज करें, यह हमारी दीनी और अखलाकी जिम्मेदारी है, हमको ये करना चाहिए। सिर्फ हुकूमत का काम नहीं है, आप ड्यूटी के अंदर हैं तो ड्यूटी का जो हक है उसको आप अदा कर, आपको अदा करना चाहिए। आप किसी के यहां मजदूरी करते हैं तो मजदूरी का जो हक है उसको अदा करना चाहिए। आपको सामान बनाने की जिम्मेदारी दी है तो जो जिस बात पर आपका और उस आदमी का मुआहदा हुआ है उस पर आपको भी बरकरार रहना है और हमको भी बरकरार रहना है। लिहाजा कामत समाबात वाल किसी पर तो कायम। एक मर्तबा इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो हमारे मुसलमानों के मामलात हैं ना, इनको आपस में हल होना चाहिए, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम यहाँ हल नहीं करवाते और डिग्री करवाते हैं कोर्ट से, जायज ना जायज। तुम्हारे भाइयों की एक बात थी, उसकी वजह से मामला कोर्ट में पहुंचा। मामला क्या था, रफा दैन करने ना करने का। भाइयों ने हमारे बात पेश कर दी तो अंग्रेज जज ने इन कुरान सुन्नत वालों से भी कहा कि तुम्हारे पास भी कुछ है। अल्लामा अहमदुल्ला प्रताप बड़ी रहमतुल्लाह अलैह थे, शेखुल कुल सैयद नजीर हुसैन मुहद्दिद दिल्ली रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द, वो कहते मेरे पास इमाम बुखारी की जुज रफूल देन थी। मैंने पढ़ना शुरू किया कि रफा देन साबित है, मरवी है, फला से फला से फला से और उमर बिन खत्ताब से। कहा जैसे मैंने उमर बिन खत्ताब का नाम लिया, वो अंग्रेज जज कुर्सी पर बैठा हुआ था खड़ा हो गया, उसने टोपी निकाली और तीन मरतबा कहा उमर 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 और बैठ गया, और उसके बाद कहा जिस मसले में गवाह उमर होंगे वही मसला सही होगा। अल्लामा साहब कहते थे कि इतना जमाना हो गया, उमर रजी अल्लाह अन्हु के इंसाफ का असर इस अंग्रेज जज के दिल पर अब भी मौजूद है। हमको देख करके लोग थोड़ी मुसलमान होते, हमारे और आपके करतूत देख करके थोड़ी इस्लाम में दाखिल होते, वो तो कुरान का जाब्ता देते हैं जो रब्बुल आलमीन ने दिया है, वो नबी का अमल देखते हैं जो रसूल गिरामी अलैहिस्सलाम अपनी बातों और अपने अमल की शक्ल में सुन्नत और हदीस दे करके गए हैं, और सहाबा ने, खुलफाए राशिदीन ने और हुक्मरानों ने जो उनके मुताबिक अमल किया है, जो फॉलोअर्स थे उनको देखते हैं, हमको थोड़ी देखते हैं। हमारे अखलाक और किरदार और हमारे आमाल इस हद तक नहीं हो चुके हैं कि हमको देख करके वो मुसलमान हो, लेकिन मुसलमान होते उनके पास ऑथेंटिक दलील मौजूद है कुरान और सुन्नत की शक्ल में। कायमाम अदलुन व शाफुन शाफी इबादतिल्लाह, वाकयात मेरे पास और है और सही है, लेकिन चूंकि टाइम मुख्तसर है इसलिए बहरहाल मैं इतनी थोड़ी सी इस शिक पहले हिस्से की तशरीह थोड़ी सी कर सका हूं और बाकी हिस्सा शायद उसकी तशरीह ज्यादा ना हो सके। इमाम नदल शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, और ऐसा नौजवान जिसकी नुशोनुमा अल्लाह की इबादत में, अब ये तो गानों में नुशोनुमा इसकी हो रही, गानों में नुशोनुमा हो रही, नमाज क्या है, पूरी पूरी रात जा करके नेट से गुजार देता है, फजर की नमाज क्या है। घरों का हाल ये है, कुरान पढ़ने के बजाय अब तो फिल्में चलती हैं, म्यूजिक चलती है और उसी के हम रसिया हैं, ईयरफोन लगा करके सोए रहते हैं, और फिर भी हम कहते हैं अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं हो रही है। हमारे अपने करतूत इस तरह हो चुके हैं, रब के सामने कभी झुकते नहीं, जुमा जुमा आ गए तो आ गए, बहुत से लोग हैं जो जुमा भी नहीं आते। वो शाबुन शाफी इबादतिल्लाह, ऐसा नौजवान जिसकी नुशोनुमा अल्लाह की इबादत में हो। वो रजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मसाजिद, ऐसा आदमी जिसका दिल मस्जिदों से लगा हुआ हो, कारोबार कर रहा है, दीगर जिंदगी के जो लवाजमात उनमें लगा हुआ है, लेकिन नमाज के औकात से, नमाज मस्जिद से उसका दिल लगा हुआ है कि नमाज का टाइम होगा, इतने बजे मुझे जाना है नमाज के लिए। ये नौजवान
मोहम्मद बिन कासिम सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की रूहानी औलाद है, ये मूसा बिन नुसैर और तारिक बिन ज़ियाद की रूहानी औलाद है, ये सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी और उनसे पहले खालिद बिन वलीद और अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु की रूहानी औलाद है। उन लोगों ने भी तो किया था, वो भी तो जवान थे, उनके चेहरे हमसे ज्यादा खूबसूरत थे, उनके पास ताकत और मजबूती जिस्मानी हमसे ज्यादा थी, उनका खून हमसे ज्यादा गर्म था, लेकिन गर्म इसलिए था कि रब्बुल आलमीन के रसूल ने उनकी तरबियत की थी, रब की रजा के लिए, उसकी गैरत के लिए, उसकी इबादत के लिए, उसके रास्ते में खर्च करने के लिए, उसके रास्ते में कुर्बान होने के लिए, वो गैरत थी। अगर नेट बंद हो जाए अभी तो सबसे ज्यादा कारोबारी लोगों को जो परेशानी होगी होगी, नौजवान नस्ल को बहुत परेशानी होती है, इसलिए कि अपडेट चल नहीं रहा है ना, तो देखेंगे कैसे, देखेंगे कैसे। इनसे पूछे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल के जरिया 10 सहाबा को एक साथ जन्नत की बशारत दी थी, कौन है ये नहीं पता। गानों के बारे में आयरन जुबली, सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली इनको पता है, क्रिकेट उनको पता है, दुनिया की चीजें पता है। हमारी ये हालत होगी तो क्या रब्बुल आलमीन हमारे साथ ऐसे ही इनाम का मामला करेंगे? हम अल्लाह को बेवकूफ बनाने से नऊज़ बिल्लाह सुमा नऊज़ बिल्लाह बात नहीं आते। ये हमारा अपना अमल है और ये अमल जब तक सही नहीं होगा, बहरहाल मामला इस हद तक जो है वो दुरुस्त नहीं होगा। याद रखिए, आप सच्चे तौर पर, मैं भी सच्चे तौर पर, सिर्फ आपके लिए नहीं कह रहा हूं, अपने आप से भी कहता हूं कि मेरा दिल भी मस्जिदों से लगा होना चाहिए। ورجلن قلبه مولق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه। अल्लाह के लिए मोहब्बत है, कोई दुनियावी मालो मनाल का हुसूल नहीं है, तजारत और हिरफत नहीं है, अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत है, अल्लाह की नाराजगी के लिए दुश्मनी है एक दूसरे से। कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर, नबी की इत्तबा की बुनियाद पर, कुरान की ताबेदारी की बुनियाद पर दोस्ती है और मोहब्बत है, और इख्तलाफ है तो इसी बुनियाद पर, उनका अमल कुरान के मुताबिक नहीं है, उनका अमल नबी की सुन्नत के मुताबिक नहीं है, उनका अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन के मुताबिक नहीं है, रब की शरीयत के मुताबिक नहीं। ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امراه ذات منصب وجمال। और ऐसा आदमी जिसको खूबसूरत औरत ने असर और रसूख रखने वाली पोस्ट वाली औरत ने गुनाह की दावत दी, गुनाह की दावत दी। बड़े बड़े बच्चे हो जाते हैं, अच्छी खासी उम्र के बच्चे और बच्चियां हो जाती हैं, हम लोग अपने स्टेटस के चक्कर में पड़े रहते हैं, 30 साल 35 साल ये उम्र हो जाती है और इस अभी यही सोच है कि बेटा अपने पैरों पर खड़ा हो जाए। असल पैर पे खड़ा होना तो खत्म हो रहा है। जिस अखलाक की दुरुस्तगी की बात शरीयत ने पेश की थी वो तो चीज खत्म हो रही है, आप उसको पैरों पर खड़ा करवा रहे हो। और समाज और माशरे में जो बद इंतजामी है, जो बद अखलाकी है, उसके जो असरात जाहिर हो रहे हैं, बहुत सारे लोग इससे वाकिफ हैं, बहुत सारी चीजें। आप अपने स्टेटस के हिसाब से मामला नहीं सही कर पा रहे और वो गैरों के साथ जाने के लिए तैयार है, इस्लाम ही छोड़ रही है। आप अपने स्टेटस के चक्कर में हो, आप याद रखो, हाँ जिस तरह वो मुजरिम है तो क्या हम मुजरिम नहीं है? क्या हमने अच्छा किया है, उसको रास्ता फराम नहीं किया? मैं अगर सोखता सामा हूं तो ये रोजे सियाह को दिखाया है मेरे घर के चिरागों ने मुझे। औरत असर रसूख वाली गुनाह की दावत देती है, कहता इन्नी खाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं, मुझे अल्लाह का डर है, अल्लाह के मुआखजे का, उसकी खशियत का मुझे खौफ है। ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه। एक आदमी है जो सदका करता है, खैरात, जकात नहीं, जकात में तो ऐलान होता है, पता चलता था कि फला साहब के माल में इतना जकात है, सदका और खैरात वो खामोशी से देता है, यहां तक कि उसके बाएं हाथ को पता नहीं है कि दायां हाथ क्या खर्च कर रहा है। ऐसे लोग भी है, लॉकडाउन में भी बहुत सारे लोगों ने अल्लाह के फजल करम से खिदमत की है, ताउन दिया है बहुत सारे घरानों को, इसलिए कि बेचारे लॉकडाउन में तो इस तरह हो गए, उनके पास प्रॉपर्टी थी लेकिन हाथ फैलाने के लायक हो गए, कारोबार बंद हो गया,
बहरहाल ताउन किया है इस उम्मत ने, उम्मत मोहम्मदिया ने। अभी इसके अंदर गैरत है, अभी दीनी जज्बा है, अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने का अभी जज्बा मौजूद है, ऐसा खत्म नहीं हुआ है। लेकिन बहरहाल कहीं कहीं मुंदमिल है, हाँ कहीं कहीं कुछ इजमहलाल है, कुछ कमी है। बहरहाल उसको और मजबूत होना चाहिए। और आपने मुसलमानों ने गैर मुसलमों के साथ जो अच्छा सलूक किया इन दिनों में, इस अच्छे सलूक ने मुसलमानों के तई, मुसलमानों के तई गैर मुसलमों का जो नुक्ते नजर था उसको बदला है। ये आपने अपने अमल से किया है, अपने अखलाक से किया है, अपने व्यवहार अपने सलूक से किया है। और एक बहुत अच्छी बात है, अगर आपको छोटा भी होना पड़ा हो तो आप रब की निगाह में छोटे नहीं, मालिक की निगाह में इन्ना करमकुम इंदल्लायत काकुम, रब्बुल आलमीन की निगाह में तो सबसे बुजुर्ग सबसे बरतर वही है जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला खौफ रखने वाला। सदका बे सदका दिन फाकफा तला ताला मा शमालु मा तुनफिको यमीनु वरजुलुन ज़कर अल्लाह खालियन फफादत अयना, और एक आदमी जिसने तन्हाई में अल्लाह को याद किया तन्हाई में और उसकी आंखों से आंसू बह पड़े, वो रो रहा है, रब्बा आप जानते हैं कि मैंने गुनाह किया है, अल्लाह आपको पता है मैंने गलती की है, मैंने फला चीज की है, अल्लाह आपको पता है, अल्लाह आप जानते हैं। इंसान रोता है, अपने गुनाहों की माफी मांगता है रब्बुल आलमीन से, और रब तो रहीम वैसे भी। आप रो करके तो देखिए, आप अपने मालिक से मांग करके तो देखिए, आप रोइए तन्हाई में रोइए, अपने मालिक से रोइए। और वाकईतन हकीकत तो ये है कि जब आप रो लेंगे अपने रब के सामने, आप अपने रब से मांग करके रोएंगे तो आपके दिल को जो सुकून और इत्मीनान हासिल होता है, उस मौका पर आपको दुनिया की सारी दौलत दे दी जाए तो शायद आपको वो सुकून वो इत्मीनान हासिल नहीं होगा जो रब को याद करके रो करके और कुरान की तिलावत करके और अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र और अज़कार करके आपको हासिल होता है। हकीकी बात तो यह है कि हमको और आपको इसी चीज पर और इसके अलावा जो दीगर चीजें शरीयत की उन पर अमल करना चाहिए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको और तमाम लोगों को कयामत के दिन अपने अर्श का साया नसीब करे। हम में से जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए आजिल कामिल कुल्लियता फरमा दे। जो किसी भी तरह की परेशानी में है अल्लाह सुबहानहु व तआला हम तमाम मुसलमानों को, उन तमाम मुसलमानों को हर तरह की परेशानियों से महफूज रखे, हमें जिंदा रखे, के मानो मुसलमान बना करके रखे। हमारा खात्मा हो ईमान पर, इस्लाम पर और अकीदे तौहीद पर हो। अल्लाहुम्मा आमीन।